अस्सलामुअलैकुम एवरीवन। तो कैसे हैं आप सब। पार्ट 1 में देखा आपने, मैं पार्क में आता हूँ तो ये है उसका पार्ट 2। मैं बैठा हुआ होता हूँ, इतने में मैं क्या देखता हूँ कि वहाँ पर एक चौकीदार होता है पार्क का। उधर बच्चे मस्तियाँ कर रहे होते हैं, उनके पीछे डंडा लेके भागने लगते हैं। वो जाके बच्चों को पकड़ लेता है। मैं बोलता हूँ यार ये देखो इन बच्चों की मस्तियाँ चेक करो यार। फिर वो चले जाते हैं। मैं भी फिर थोड़ा बहुत एक्सरसाइज करता हूँ, थोड़ा भागता हूँ, रनिंग वनिंग करता हूँ। फिर मैं आपको पुशअप का भी क्लिप दिखाता हूँ, पुशअप भी करता हूँ। इस पे मैंने स्पीड लगाई होती है। बस काउंट करोगे कितने पुशअप लगाए लाजमी मेरे को बताना। जिसने अपने भाई को चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया, टिकटॉक पे फॉलो नहीं किया, लाजमी कर देना अपने इस भाई को। इसी तरह की मज़ेदार वीडियोस देखने के लिए इसी चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर देना। और तब तक मैं आपसे मिलूंगा नई वीडियो में। अल्लाह हाफिज।